बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब नेक्स्ट चैप्टर नंबर 5 आ जाएगा बैक। ठीक है, सरफेस लैंडमार्क्स को जस्ट आपने रीड करना है। ठीक है, नोट वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट इनमें से आपको ओवरव्यू मिल जाएगा चैप्टर का। ठीक है, आपने जो मैं बता रहा हूँ वो वेरी इंपॉर्टेंट है, वो आपने अच्छे से करना है। ठीक है, स्किन एंड फिश ऑफ द बैक। अब जो हम ह्यूमन हैं तो हम अपने बैक के ऊपर लेटते हैं। ठीक है, मतलब कमर के ऊपर लेटे होते हैं। तो जो हमारी कमर होती है ना, उसका ऊपर भी स्किन होगी, फेशिया होगा। ठीक है, लेकिन जब देखिए जब हम लेट रहे होते हैं ना तो हमारे पास वजन आ रहा होता है हमारी कमर के ऊपर, तो वहाँ की जो स्किन होती है ना वो अडाप्टेड है कि वो प्रेशर सस्टेन कर सकती है। अब जो हमारे पास बैक है उसमें वहाँ पे एक स्किन होगी और सुपरफिशियल फेशिया होगा। सुपरफिशियल फेशिया में वेरिएबल अमाउंट ऑफ फैट प्रेजेंट है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कनेक्टिव टिश्यू वगैरह प्रेजेंट होगा, लेकिन डीप फेशिया ना ये भी डेंस होगा। अब जो बैक है ना, वहाँ पे कुटेनियस वो होती है जो सुपरफिशियल नर्व्स प्रेजेंट होती हैं। अब वो बता रहे हैं जो कुटेनियस नर्व्स हैं वो कहाँ से हम ड्राइव करते हैं, मतलब बैक की पोस्टीरियर प्राइमरी रिमाई ऑफ द स्पाइनल नर्व्स। ठीक है, बस एक एमसी को हेरेटाइल लगाएं और एक कंसेप्चुअल कोई चीज़ भी नहीं है। अब जो बताएंगे मेनली जो पोस्टीरियर प्राइमरी रिमाई होती है ना, मतलब स्पाइनल नर्व्स आ रही हैं, वो मतलब कहाँ से आ रही हैं, L1 L2 और L3। ठीक है, उसके साथ कहाँ से 5 सैक्रल नर्व। मतलब अगर वो पूछ सकता है आपसे एमसीक्यू के अंदर कि हमारे पास जो बैक है ना उसकी क्यूटेनियस नर्व कहाँ से आएंगी, तो आपने ये बता देना है। और अगर वो पूछे कहाँ से कहाँ तक, तो L1 से L3 और साथ में 5 सैक्रल नर्व आ जाएंगे। ठीक है, ये क्यूटेनियस ब्रांचेस दे रहे होते हैं। अब जो हमारे पास प्राइमरी रिमाई है ना वो डिवाइड हो जाता है दो के अंदर। एक होता है हमारे पास मीडियल और साथ में लेटरल ब्रांचेस। ठीक है, अब जो अपर हाफ ऑफ मतलब बैक है ना, मतलब अपर हाफ वाले एरिया के अंदर कौन सप्लाई कर रहा होगा, मीडियल ब्रांचेस। ठीक है, अब लोअर हाफ के अंदर लेटर ब्रांचेस सप्लाई कर रही होंगी। और इसी तरह अगर हम देखेंगे आपके पास गिवन डायग्राम के अंदर बनाया गया। ठीक है, आपके पास इसी तरह देखें, सबसे पहले आपके पास ऊपर आ जाएगा ये डोर्सल रूट गैंग्लियन आ गया। ठीक है, एक डोर्सल होता है और एक वेंट्रल रूट गैंग्लियन होता है। अब इनकी आगे वो मस्कुलर ब्रांचेस वगैरह आपको बताई गई है। ठीक है, लेटरल कुटेनियस ब्रांचेस वगैरह एटसेट्रा। तो एक बार ये डायग्राम देख लें, नोट वेरी इंपॉर्टेंट, बस आपको मेन बताना इसके पॉइंट्स कौन कौन से करने हैं आपने। उसके बाद बताना है कि हमारे पास जो पोस्टीरियर प्राइमरी रिमाई होता है ना वो इंट्रिंसिक सप्लाई कर रही है किसे, हमारे बैक के मसल्स को। ठीक है, और साथ में हम बताएंगे नो पोस्टीरियर प्राइमरी रिमाई को हमारे पास हमारे किसी स्किन या हमारे पास किसी भी लिम्ब को सप्लाई नहीं करती है प्राइमरी रिमाई। तो ये भी एक एमसीक्यू के अंदर आ सकता है। अभी तक जो भी पढ़ा है वो एमसीक्यू के तौर पे ही पढ़ा है आपने हमने। नेक्स्ट हमने बताना है कि मसल्स कवरिंग डिकनेक्टिंग दी अपर लिंग विद दी वर्टिब्रल कॉलम। देखिए अब जो हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम है ना, अब इसके साथ कौन से मसल्स हैं जो मतलब इस अटैच्ड हैं और साथ में हमारे पास करवा रहे होंगे इसकी अटैचमेंट विद अपर लिम्ब। मतलब जो हमारे पास ऊपर हमारे दो बाजू हैं ना, उन वाले एरिया के जो मसल्स को वहाँ पे यहाँ के वर्टिब्रल कॉलम के साथ अटैच कौन करवा रहा है। तो सबसे पहले बताना कि जो मसल कनेक्टिंग दी अपर लिम्ब विद दी वर्टिब्रल कॉलम आर ट्रेपेजियस। मतलब जो मेनली मसल्स कनेक्ट करवा रहे होते हैं ना, मतलब अपर लिम्ब को हमारी वर्टिब्रल कॉलम के साथ, उनमें से एक आ जाता है ट्रेपेजियस, लेटिसिमस डोर्साई, लिवेटर स्कैपुली और साथ में रोम्बोइड मेजर और माइनर आ जाएंगे। ठीक है, आपने इन पांचों के नाम अच्छे से कर लेने हैं ताकि आपको जब भी वो पूछेगा ना व्हाट नेम दी मसल्स कनेक्टिंग दी अपर लिम्ब विद दी वर्टिब्रल कॉलम, तो आपको अच्छे से आते हो। ठीक है, उसके बाद आपके पास यहाँ पे आ जाता है हमारे मसल्स। ठीक है, ट्रेपेजियस आ गया, लेटिसिमस डोर्साई आ गया, लिवेटर स्कैपुली, रोम्बोइड माइनर और रोम्बोइड मेजर। इनकी ओरिजिन सर्चिंग काइंडली आपने रट्टा मारना है, लेकिन आपने अच्छे से कर लेनी है ताकि आपको बोले ना। और ये काइंडली जब भी आपने अपर लिम्ब या कहीं भी एनाटॉमी पढ़नी है ना वो अपनी बॉडी पे अप्लाई करके पढ़ें। ठीक है, फिर याद होगी। अब जो ट्रेपेजियस होता है ना वो न्यूट्रल लाइन से स्टार्ट होता है। ठीक है, अगर आपको बताऊँ तो ये जो एरिया होता है ना स्कल का, ये हम कहते हैं ये न्यूट्रल लाइन वाला एरिया। ठीक है, लिगामेंटम न्यूची वहाँ से निकला देखें। अब यहाँ से उसके बाद हमारे पास एक्सटर्नल ओसिपिटल प्रोटूबरेंस, मतलब जो ये वाले आपके एरिया ना स्कल है, स्कल ये समझ लें एक आदमी खड़ा है वो दूसरी तरफ फेस करके खड़ा हुआ है। जो पीछे वाले साइड एरिया मतलब ये यहाँ पे उभार होंगे ना, ये हमारे पास एक्सटर्नल ओसिपिटल प्रोटूबरेंस है। और साथ में यहाँ से एक लिगामेंट निकलता है, लिगामेंटम नुची। तो हमने बताना है इन तीनों एरिया से ये स्टार्ट होता है। ठीक है, उसके बाद इंसर्ट कहाँ पे हो रहा है, लिटिल 1/3 ऑफ क्लेविकल, मतलब एक तो क्लेविकल के ऊपर आके देखें यहाँ से स्टार्ट हुआ इन एरिया से, और यहाँ पे पहले वो क्लेविकल के ऊपर लगा। ठीक है, उसके बाद एक्रोमियम प्रोसेस ऑफ स्कैपुला, मतलब यहाँ पे देखिए स्कैपुला बोन है, उसके एक्रोमियम प्रोसेस पे लग रहा है। आपने इसी तरह इसे याद करना है। ठीक है, उसके बाद इसने देखें वो देखें हमारे वर्टिब्रल कॉलम को कनेक्ट करवा दिया हमारे पास अपर लिम्ब के साथ। अब नेक्स्ट हमारे पास मसला आ जाता है लेटिसिमस डोर्साई। ये हमारे पास अगर आप देखें ना यहाँ पे इलियक क्रस्ट पड़ी होगी, मतलब जो आइलियम बोन होता है ना, हिप बोन जिसे कह रहे थे, हिप बोन में एक बोन होती है इलिक बोन। ठीक है, अब वहाँ की आउटर इलिक क्रस्ट से मतलब इस एरिया में वैसे पड़ी होगी। ठीक है, वो यहाँ से आपने उसे स्टार्ट करवा लेना। ठीक है, और वो कहाँ पे इंसर्ट हो रहा होता है हमारे पास एक्जिला के अंदर, पोस्टीरियर फोल्ड ऑफ एक्जिला। तो आपने ये भी याद कर लेना है एक मसल। उसके बाद लिवेटर स्कैपुला के बारे में आपने बताना है, और इसका एक और ओरिजिन बता देंगे, लोअर 4 रिब्स भी बता देंगे बस।
कोई ख़ास मतलब इनमें जो मैं बता रहा हूँ वही भी करें बस। लिवेटर स्केपुलर जो होता है ना हमारे पास, वो ट्रांसवर्स प्रोसेस, मतलब देखें जो हमारे पास C1 और C2 एंड सर्वाइकल मटेरियल जो मतलब वर्टिब्रा है ना, उनकी ट्रांसवर्स प्रोसेस से स्टार्ट होता है, ठीक है। और लग कहाँ पे रहा हमारे पास, मीडियल बॉर्डर ऑफ स्केपुला, मतलब ये भी अगर आप जनरल कह देंगे ना तो स्केपुला के ऊपर लग रहा है C1 C2 से स्टार्ट होकर। रोम्बोइड जो माइनर होता है ना वो लिगामेंटम नीचे यहीं से स्टार्ट होगा, ठीक है, और स्पाइन ऑफ स्केपुला के ऊपर। और जो हमारे पास रोम्बोइड मेजर होता है ना वो हमारे पास स्पाइन ऑफ 2 सी मतलब थोरेसिक 2 से लेके थोरेसिक 5 से स्टार्ट हो रहा है और मिडिल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला पे लग रहा है, ठीक है। अब ये ओरिजिन जो मैंने बताई है ना, आपने इसे अच्छे से कर लेना है, रट्टा मार लें, थोड़ा सा टाइम लगा के कर लें, वीडियो को रिपीट करके देख लें, आपको अच्छे से होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि जो मैक्सिमम MCQ बाइंडर होते हैं ना अपर लिम्ब वगैरह के अंदर, तो वो यहीं से बनेंगे। अब इनकी जब नर्व सप्लाई की बात आएगी तो आपने बता देना कि जो ट्रेपीजियस है वो स्पाइनल एक्सेसरी नर्व, सबसे इंपॉर्टेंट इन सब में से जो नर्व सप्लाई है वो ट्रेपीजियस की है, मैक्सिमम MCQ के अंदर आती है, ठीक है। तो ट्रेपीजियस स्पाइनल एक्सेसरी नर्व सप्लाई करी होगी। लेटिसिमस डोर्साई को देखें, लेटिसिमस डोर्साई है ना तो थोरैकोडोर्सल नर्व आ जाएगी। लेटिसिमस वो लेवेटर स्कैपुली है ना, तो आपने बता देना यहाँ पे डोर्सल स्कैपुलर नर्व। रोम्बोइड माइनर है तो देन भी डोर्सल स्कैपुलर नर्व, रोम्बोइड मेजर है देन भी डोर्सल स्कैपुलर नर्व। मतलब इन चारों के लिए तकरीबन एक नर्व है, ठीक है, और इसके लिए सिर्फ सेपरेट है। बस इनके जो एक्शन है एक बार आप रीड कर ले, मैंने मार्क कर दिए हैं। अब मेनली हमसे कहता हूँ क्लाइंबिंग, मतलब जब आपने कोई दीवार फिसलनी है या दीवार चढ़ना है तो कौन सा मसल आएगा, इसी तरह आ जाएगा लेटिसिमस डोर्साई, और उसकी नर्व सप्लाई कौन सी है, थोरैकोडोर्सल नर्व। उसी तरह आप आ जाएगा जब भी कोई स्विमिंग करनी है, देखें आप स्विम कर रहे हैं, आप पानी के अंदर तैर रहे हैं, तो वो कौन सा मसल आएगा, तो आपने बताया लेटिसिमस डोर्साई। देखें अब वो एक आपको सिनेरियो दे देता है, एक बंदा है वो उससे स्विमिंग नहीं कर पा रहा, क्लाइंबिंग नहीं कर पा रहा, तो आपने बताना है उसकी नर्व डैमेज कौन सी है, थोरैकोडोर्सल नर्व, उसका मसल कौन सा डैमेज है, लेटिसिमस डोर्साई। तो वो आपने इसी तरह करना है जैसे मैंने आपको करवाया। अब श्रगिंग के अंदर मतलब देखिए जब आप अपने कंधे ऊपर करते हैं, दोनों करके आप अभी भी ट्राई करें तो आपको आइडिया होगा कि देखिए जब आप कंधे श्रग करते हैं तो आपका ट्रेपीजियस मसल काम कर रहा होता है। तो साथ में इसकी नर्व याद कर लेंगे, यहाँ से यही करना है, ओके। उसके बाद ना आप कभी कभार आ जाता होता है कि हमारे पास देखें अगर हमारे पास एक बंदा है, ये उसका है ट्रेपीजियस मसल, ओके, ये ऊपर जो इतना बड़ा सारा लगा हुआ है ये काफ़ी बड़ा मसल है। अब एक बंदा है उसका ये ट्रेपीजियस मैंने रिमूव कर दिया है, तो रिमूव करने के बाद उसके नीचे कौन कौन सी चीज़ें प्रेजेंट होंगी, तो आपने बताना है। देखिए ये सारे मसल्स की ये चीज़ें प्रेजेंट हैं। मैंने कैसे याद किया था, मैंने आपको वो बताता हूँ। लेट स्मार्ट रियो सिंग सॉन्ग, ठीक है, कैसे याद रखना है, देखिए आप मैंने निमोनिक बनाया भी हुआ है कि लेट स्मार्ट रियो सिंग सॉन्ग। अब खाली अगर आप ये याद कर लेंगे ना तो आपको पहले तो एस जितने भी है ना वो सारे यहीं से याद होने चाहिए। एस से सेमी सप्लीनियस कैपिटस, ठीक है। उसके बाद आपने एल से बता देना एलिवेटर स्कैपुली, आई से बता ING है ना या IO बता देना, आई से इंफीरियर वैल्यू ऑफ ओमोहाइड, आर से रोम्बोइड माइनर रोम्बोइड मेजर, एस से सुप्रास्पाइनेटस, और साथ में लेटिसिमस डोर्साई। तो मतलब मेनली वो जो मसल 4 वो हो गए, और बाकी कोई नहीं याद होता तो आप निमोनिक से कर सकते हैं, ओके। अब कौन सी वेसल्स प्रेजेंट होंगी, ये देखें मसल तो हमने ये कर लिए सारे कि लिवेटर स्कैपुली हो गया, हमारे पास रोम्बोइड माइनर नीचे हो गया, रोम्बोइड मेजर हो गया, ये तो हमने कर लिए। अब कौन सी वेसल प्रेजेंट होंगी अगर हम ये ट्रेपीजियस को उतारेंगे, तो हमने बताना है सुप्रा स्कैपुलर आर्टरी हो जाएगी। उसके बाद हमने बताना है सुपरफिशियल ब्रांच ऑफ ट्रांसफर सर्वाइकल आर्टरी आ जाएगी, और डीप ब्रांच आ जाएगी ट्रांसफर सर्वाइकल आर्टरी की, नर्व के अंदर आ जाएंगे तो हम बताएंगे एक्सेसरी नर्व आ जाएगी। उसके बाद सुप्रा स्कैपुलर नर्व आ जाएगी, C4 आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपने बताना है कि हमारे पास अब देखिए अब वो हमने मसल करे जो हमारे पास एडिशनल फीचर्स कर रहे हैं हम, ठीक है। उनमें सबसे पहले किया हमने ट्रेपीजियस के नीचे क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है। अब हम पढ़ रहे हैं लेटिसिमस डोर्साई। अब ये वो मसला जो कनेक्ट करवा रहा है हमारे पास पेल्विस को कहाँ पे, वर्टिब्रल कॉलम के साथ और अपर लिम्ब के साथ। अब भी MC को आ सकता है कि नेम दी मसल कनेक्टिंग दी अपर लिम्ब पेल्विस और साथ में वर्टिब्रल कॉलम, तो आपने उसका आंसर करना है लेटिसिमस डोर्साई, ओके। देन आपने इसमें बता देना कि स्विमर्स के अंदर ये बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, स्विमर मसल भी कहते हैं लेटिसिमस डोर्साई को, ओके। देन आपके बहुत इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ मुझसे पूछे ना तो इसके अंदर मैं बताऊंगा कि ये जो ट्रायंगल्स है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि देखिए सबसे पहले आ जाती है ट्रायंगल ऑफ अस्कल्टेशन और फिर आ जाती है लंबर ट्रायंगल ऑफ पटिट, ओके। अब ट्रायंगल ऑफ अस्कल्टेशन की पहले बात करते हैं, ठीक है। अब जब भी मेरे से वो पूछेगा तो इसकी बाउंड्रीज पूछेगा, तो मैं बताऊंगा जो मीडियली है ना, अगर मैं देखूंगा मीडियली तो मीडियली क्या है, लिटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस,
इसी तरह इधर आ जाएंगे, देखिए ये समझ लीजिए सारा ट्रेपीजियस मसल था, ठीक है। अब अगर मेरे से पूछें कि जब मैं मीडियली मूव किया हूँ, मतलब बॉडी की मीडियल होता है बॉडी की तरफ, लेटर होता है बॉडी से अवे, मैं मीडियली जब मूव करूँगा ना तो इस साइड पे देखिए ये वाला जो ट्रेपीजियस मसल है इसका कौन सा बॉर्डर आ रहा है, लेटरल बॉर्डर। तो यहाँ पे मीडियली लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस आ गया, लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस। उसके बाद आपने बताना है कि जब लेटरली बात करूँगा ना बॉडी से अवे की तरफ, तो यहाँ पे क्या मसला है, मतलब मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, ठीक है। अब इस साइड पे क्या प्रेजेंट होगा, लेटरल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, ये आपके पास प्रेजेंट है इस तरफ, ठीक है। उसके बाद आपने बता देना है कि उस जस्ट पहले आपको यहाँ से शो करवाता हूँ, ये आपके पास गिवन है जो ट्रायंगल थी ना, मतलब अगर वो ये है ट्रायंगल ऑफ पटिट या ये है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। मतलब मीडियली की बात करेंगे तो लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस है, मतलब ये ट्रेपीजियस था, ये उसका लेटरल बॉर्डर आ गया। वो मिसअंडरस्टैंडिंग थी उस तरफ कि सबसे पहले बता देना कि जब हम ऑस्कल्टेशन की ट्रायंगल की बात करेंगे तो यहाँ पे मीडियल इधर देखिए लेटरल बॉर्डर आ रहा है ट्रेपीजियस का मीडियली, लेटरली क्या आ रहा है कि हमारे पास मिडिल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, देखिए मिडिल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, और नीचे की तरफ क्या आ रहा है हमारे पास, अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसमस डोर्सा। लेकिन देखिए ये लेटिसमस डोर्सा ये मसल पड़ा हुआ है, इसका अपर बॉर्डर आ रहा है, मतलब ये ऐसे एक ट्रायंगल बन गया। मीडियली क्या आ जाएगा, लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपीजियस, लेटरली मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, और नीचे अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसमस डोर्सा, ये हमारे पास ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन आ जाएगी। अब इसका रोल क्या होता है, मतलब किस इंटरकोस्टल स्पेस में पड़ी होती है, 6 to 7 MCQ है, ठीक है। उसके बाद आपने बता देना यहाँ पे कि हमारे पास ये रिस्पायरेटरी, देखिए जब भी आपने रिस्पायरेटरी साउंड्स को अच्छे से सुनना चाहते हैं ना, तो आपने अगर अच्छे से सुनना है ना तो आप इस एरिया के अंदर अपनी स्टेथ रखेंगे और फिर वो सुन लेंगे आपने जो ब्रीथिंग की साउंड है ना, तो आपने ये इसकी इंपॉर्टेंस बता देनी है, ओके। नेक्स्ट जो ट्रायंगल ऑफ पटिट आती है ना, ये इसकी ये बाउंड्रीज यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है। सबसे पहले मीडियली क्या आ जाएगा, लेटरल बॉर्डर ऑफ ये हमारे पास प्रेजेंट है लेटिसमस डोर्सा है, ठीक है। इसका आ जाएगा हमारे पास कौन सा बॉर्डर, लेटरल बॉर्डर ऑफ लेटिसमस डोर्सा है, ठीक है। लेटरली इस तरफ क्या प्रेजेंट है हमारे पास, एक्सटर्नल ओब्लिक, ये देखिए एक्सटर्नल ओब्लिक मसल है, इसका ये बॉर्डर आ जाएगा। नीचे की तरफ क्या प्रेजेंट है, इन्फीरियरली क्या बताना है कि हमारे पास आइलियक क्रस्ट प्रेजेंट है, ओके। इसी तरह आपने इसे अच्छे से कर लेना है। और उसका मेनली यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारे पास लंबर जो हर्निया होता है ना वो यहाँ से बाहर निकल रहा होता है, तो आपने इसकी भी इंपॉर्टेंस कर लेनी है, ठीक है, कि ये निकलने नहीं देता। तो एक बार देखें ट्रेपीजियस जो होता है वो श्रगिंग मसल होता है, तो मैंने आपको बताया था ये आपने रीड करना है। और जो भी लास्ट क्लिनिकल है ना, काइंडली आपने उसे नहीं छोड़ना, कि वो बता रहा है एक बंदा आ रहा है, ठीक है, आपके पास मल्टीपल नोड्यूल्स हैं उसकी नेक के अंदर। उसके बाद एक लिम्फ नोड बायोप्सी करवा लिया उसने, और साथ में उसने चंद दिन के बाद देखिए लिम्फ नोड की बायोप्सी करवाई है, मतलब नेक वाले एरिया के अंदर कट वगैरह लगे होंगे, ऑपरेट हुआ होगा। देखिए वाई वाजी बायोप्सी पहले क्यों करवाई गया, और देखिए अब वो बंदा जब उसका ऑपरेट हो गया ना तो वो श्रग नहीं कर पा रहा। देखिए श्रगिंग के अंदर मैंने आपको बताया था कौन सा मसल होता है, ट्रेपीजियस। और श्रगिंग जब ये करवा रहा है ना तो मैंने आपको नर्व का नाम भी बताया था कि ससी नर्व है। जब भी उसका ऑपरेट हुआ होगा तो उसकी वो डैमेज होगी नर्व, तो उसकी वजह से क्या हुआ होगा कि हमारे पास डैमेज होने की वजह से वो नर्व अपना मसल को सप्लाई नहीं कर पा रही, नर्वेट नहीं करेगी, और वो हमारे पास श्रग नहीं कर पाएगा। तो ये चैप्टर आपका क्लियर हुआ। जज़ाकल्लाह।